ये है JBL का 918 वाला सब वूफर। ये 2000 वॉट का पीक पावर पे और 1000 वॉट RMS पे चलता है। इसको हमने पेयर किया है क्लैरियन के 15 इंच के 15 PA के साथ। ये भी काफ़ी पावरफुल स्पीकर है। 900 वॉट्स का पीक पावर और 450 वॉट्स का RMS रहता है। तो अगर आप भी कोई सब वूफर के साथ स्पीकर चाहते हैं आउटडोर इवेंट के लिए, कोई भी शादी फंक्शन के लिए या फिर अपने सोसाइटी सेटअप के लिए, तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा आपके लिए। एक बड़ा वॉल्यूम बड़ा। तो जैसे कि आपने सुना, एक 18 इंच का स्पीकर आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग बेस दे रहा है और 15 इंच का स्पीकर आपको क्रिस्टल क्लियर साउंड दे रहा है। दिस इज़ द बेस्ट ऑप्शन यू शुड गो फॉर। और ये शॉप करने के लिए आप हमारी वेबसाइट thekaraokestore.in पे भी बुक कर सकते हैं या हमारे स्टोर पे द कैरियोके स्टोर पे आप लाइव डेमो लेने आ सकते हैं। फॉर मोर सच अमेजिंग अनबॉक्सिंग वीडियोस प्लीज फॉलो आवर पेज और इसे अपने इवेंट वाले दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।